हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल स्केल इलेक्ट्रॉनिक टेक। आप लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा जो 14 इंच का सेलर जो CRT टीवी होते हैं उसमें साउंड प्रॉब्लम है। पिक्चर है लेकिन साउंड नहीं है। तो आप लोगों को डिटेल से दिखाऊंगा इसका क्या प्रॉब्लम है। बने रहिए इस वीडियो में लास्ट तक। बीच में कट कर नहीं देखे तो कुछ पता नहीं चलेगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ का जो ऑडियो आईसी है उसका 16 पिन का आईसी है ऑडियो आईसी। तो ये आईसी LG, वीडियोकॉन, सैमसंग, सेलोरा में भी लगता है, अकाई में भी लगता है। तो ये आईसी का नंबर जो है इसका नंबर है TDA 7266 और TDA 7297। वो इक्विवेलेंट आईसी है। ये सब एक ही आईसी है ऑडियो का। आप लोग देख सकते हैं ऑडियो आईसी, इसका नंबर यहाँ पे। ये 7266 का है। तो इसका जो सप्लाई वोल्ट होता है, इसका जो सप्लाई वोल्ट होता है ये 12 से 24 वोल्ट का होता है। तो आप लोगों को ऑल डिटेल्स देख के दिखाऊंगा। आप लोग पहले इस आईसी का पिन नंबर देख लीजिए। यहाँ पर देखिए आईसी का पिन नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 पिन का आईसी है ये। तो इसमें जो सप्लाई वोल्ट है यहाँ पे कंडेंसर देखिए 1025 का जो कंडेंसर है यहाँ पर ही है। ये कंडेंसर है, ये पे ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है। इसमें देखिए कितना वोल्ट है, 16.84 वोल्ट और 17 वोल्ट के आसपास ही है इसमें। लेकिन इसमें इनपुट जो 17 वोल्ट है आप लोग देख सकते हैं। इसमें इनपुट जो 17 वोल्ट है इसमें इसका आउटपुट वोल्टेज देखिए यहाँ पर। आउटपुट वोल्टेज देखिए यहाँ पर कोई आउटपुट नहीं हो रहा है, कोई आउटपुट नहीं हो रहा है। ठीक है, यहाँ पर कोई आउटपुट नहीं हो रहा है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कोई आउटपुट नहीं हो रहा है। तो इसके लिए चेक करना पड़ेगा पहले इसका जो मूड सिग्नल है उसी जगह। इससे पहले आप लोगों को देख लेना चाहिए इसमें जो इनपुट है ऑडियो का AB में ए लाइन देखिए यहाँ पर। इनपुट जो है ये यहाँ से होकर इस तरफ से आकर आप लोग देख सकते हैं ये ऑडियो का लाइन इधर जा रहे हैं वहाँ पर। ऑडियो लाइन इधर से होकर आ रहे हैं इस जगह पे ऑडियो। तो इसके जो ऑडियो है ऑडियो में भी दिक्कत हो सकती है। तो आप लोगों को दिखाऊंगा लाइन दिखा के। आप लोग देख सकते हैं ये वीडियो सिग्नल इनपुट का वोल्टेज यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। वीडियो सिग्नल इनपुट का वोल्टेज 3.14 है और ऑडियो सिग्नल इनपुट का वोल्टेज A है। ये देखिए ये भी 3.97 ही है। तो इनपुट वोल्टेज सही है, लेकिन आईसी में यहाँ ऑडियो नहीं आ रहा है, इसलिए इसमें आउटपुट में कोई वोल्टेज नहीं है। आईसी में आईसी खराब नहीं है, आईसी ओके है। ठीक है, आईसी का इनपुट वोल्टेज भी ओके है, लेकिन इसका जो मूड सिग्नल है वो मूड सिग्नल काम नहीं कर रहा है, मूड सिग्नल ऑफ हो गया। तो इसके मूड सिग्नल रिपेयर करके दिखाऊंगा आप लोगों को। बने रहिए इस वीडियो में, लास्ट तक बने रहिए। तो लास्ट तक बने रहने से आप लोग समझ सकते हैं ये कैसे काम करता है। तो आप लोग देख सकते हैं इस आईसी का जो मूड सिग्नल था वो पूरी तरह से सही हो गया। तो इसका मूड सिग्नल इधर से ये जाता है, ये लाइन को देखने से एक यहाँ ड्राई था
तो ये ड्राई मारने से ठीक हो गया। आप लोग देख सकते हैं अभी इस वोल्टेज में आउटपुट वोल्टेज इसका कितना है, 8.22 वोल्टेज। इसमें भी देखो 8.22 वोल्टेज। जो इसका सप्लाई वोल्ट है, इस आईसी का जो सप्लाई वोल्ट है, उस सप्लाई वोल्ट से आधा होगा इसका आउटपुट वोल्टेज। ठीक है, ये सही हो दिखा रहा है, तो इसका मतलब ये आईसी सही था, ठीक ही है। अभी साउंड भी चल रहा है, तो इसका मूड सिग्नल का ही प्रॉब्लम था। मेरे पास इसकी कोई खबर नहीं है। ये 100% वर्किंग कर गया इसका साउंड। इसी तरह का नॉलेज लेवल वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। धन्यवाद।